Mystic Stars on stage right now. I want a big thunder sound of applause and lots of noise from the audience as I call upon Ranbir Kapoor and Anushka Sharma says, give them a big round of applause. Hi, welcome, and it's an honor and a pleasure, sir, to have you on with us. Exciting times, the meeting is right around the corner. Okay, please take your seats, and I have some, we'll get them back again for some more pictures. I have a bouquet coming in for all of you from some excited kids. So I'd like to call upon, first of all, Trisha, Trishala, and Agastya on stage, please, young ones, to give it away to Nitish, sir. Come on stage, let's give them a big round of applause. So sweethearts here, dressed in black, welcome beta. And we'll, okay, you can just be there. Oh, how sweet. A lot of the girls are like, can I be also on stage? Okay. And we'd also like to call upon, thank you sir, thank you Bachapari, thank you. They look excited, they don't want to go. We'll call you back again in some time if you can. And Rambo, we actually had one more for you coming in from Khushi. Where is Khushi? She's supposed to be on stage and the kids are scared away. Give them a, they're all here from Nazara Technologies. And I'd like to call upon the Chairman and Managing Director, Mr. Vikas Mithrasen, on stage please. Can I have a big round of applause please? Okay, exciting times. We're here for the launch of the mobile game. And how does this feel? Just right on the corner, the news releasing and the game is hitting the platform. And after this, we'll request both of you to unveil the trailer, please, for us. Good evening, ladies and gentlemen. Thank you so much for being here. We're here to launch the Bombay Velvet game by Nazara. Really exciting because I've never had a game of any film that I've done. I don't think they were game friendly. So I'm also excited to launch this game. I just played the game a couple of hours ago. It's quite simple. It's quite cool. So looking forward to it. How about you, Anushka? Have you ever had a game on you? Yeah, I have actually. Thanks for asking. In PK. Yeah. So it was good fun. We've seen the game actually. It's a lot of fun. I think a lot of detailing has gone into the game. The character actually does look like Ranbir, so that's great. I hope you all enjoy it. But PK में तो आमिर सर थे ना तू तो मैं नहीं था गेम मेरा नहीं था कैरेक्टर तू था इसमें नहीं लेकिन उसमें था so let's unveil the trailer and then we'll open questions to the question and answer for the media house so can we have the game trailer रणवीर मेरा सवाल आपसे 60s का दौर था उस समय शम्मी कपूर साहब राज कपूर साहब उनका स्टारडम काफी ज्यादा था उस समय ज्यादा टेक्नोलॉजी नहीं था इस समय बहुत ही ज्यादा टेक्नोलॉजी जैसे हम देख सकते हैं गेम लॉन्च हुआ है और इस दौर में आप कपूर फैमिली में को आप रिप्रेजेंट करते हो तो हाउ डज इट फील और कितना स्पेशल है आपके लिए इस मौजूदा दौर में आपका स्टारडम सबसे ज्यादा है कपूर फैमिली में तो हाउ डज इट फील फॉर यू थैंक यू सो मच बहुत अच्छा महसूस होता है कि आई कैन बी अ पार्ट ऑफ दिस फैमिली थैंक यू दैट आई कैन be a part of this family and represented and take this legacy forward. लेकिन जहाँ आप गेम का सवाल कर रहे थे हाँ आज टेक्नोलॉजी बहुत आगे बढ़ चुकी है तो फिल्म के साथ आप ये सब चीजें लॉन्च कर सकते हैं बट काफी कूल होता अगर शम्मी कपूर के दौर पर एक डांसिंग मैन होता उन पर या राज कपूर के दौर पर एक मैं आवारा हूँ टाइप एक वैगाबाउंड सड़क पर चल रहा है तो वो भी गेम काफी कमाल का होता सो आई मीन आई फील लकी कि एटलीस्ट 50 साल बाद जब मैं शायद नहीं रहूंगा इस दुनिया में तो शायद मेरी जो आगे परिवार है वो शायद मुझे लेकर एक कैरेक्टर लेकर एक गेम खेल सकते तो थैंक यू नजारा फॉर दिस अपॉर्चुनिटी रणवीर आपसे एक और सवाल है फैंटास्टिक ट्रेलर और बहुत ही अच्छा गेम भी है आप यहाँ ताज लैंड तक प्रमोट करने आए हैं तो क्या हम उम्मीद कर सकते हैं कि आप सलमान खान से भी मिलने जाएंगे देखिए सर आई एम नॉट हियर टू चैलेंज द लॉ और क्या हो रहा है मुझे पता है आप क्या पूछने वाले हो but on a personal level you know we've all known mr salman khan I've known him for many years aur main ye daave ke sath keh sakta hu ki I don't think there is a human being with a bigger heart with salman jo bahut kuch karte samaj ke liye through his foundation being human and also on a personal front so I think we all should be inspired by that we should carry his dad legacy forward on our own personal basis do stuff like that but jahan law ka sawal hai aur jo kuch ho raha hai
इस केस को लेकर आई रियली डोंट कमेंट ऑन दैट. देन भी आप मिलने जाएंगे सलमान से अगर हो सके? नहीं जी, ऐसा कुछ प्लान नहीं है, बट आई विश हिम एंड हिज फैमिली ऑल द स्ट्रेंथ एंड विशेस टू ओवरकम दीज हार्ड टाइम्स दैट दे गोइंग थ्रू. सवाल ये है कि आप अपने मोबाइल में कौन सा गेम खेलते हैं, क्योंकि पिछले दिनों खबर भी आई थी कि आप शायद कैंडी क्रश के काफी दीवाने हैं. अनुष्का, आपके मोबाइल के गेम के बारे में नहीं जानना चाहते. एक्चुअली मैं काफी थोड़ा सेल्फ इन्वॉल्व थी एक समय पे, तो मैं अपना खुद का पिकी का गेम खेलती थी, जहाँ पे मैं खुद भाग रही होती थी, मैं खुद चीजें कलेक्ट कर रही होती थी. तो एक्चुअली मैं वेट्स अ बिग किक फॉर एन एक्टर कि आपको अपने खुद के कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं गेम में. जैसे इस गेम में भी है रणबीर का कैरेक्टर है, देव टोल्ड मी दैट देर डेवलपिंग माई कैरेक्टर लेटर ऑन. वो थोड़ा ज्यादा कॉम्प्लेक्स है ऑब्वियसली. सो इट्स ग्रेट फन. आई प्ले पेट रेस्क्यू अलॉट एंड मैं काफी हाई लेवल तक हम पे पहुंच गई थी. एंड ऑल्सो कैंडी क्रश ऑल्सो मैं काफी ज्यादा खेलती थी. सो या अच्छा टाइम पास है, बैठे हुए बोर हो रहे हैं, एक अपने गेम निकाल के खेलिए, कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता है आपका, फोकस बढ़ता है. मैं ज्यादातर कैंडी क्रश खेलता हूँ, बट आई थिंक हम सबका ऑल टाइम फेवरेट रहा है स्नेक, जो नोकिया फोन में होता था. वो ऐसा गेम था जहाँ आई थिंक हम सबका इतना टाइम बर्बाद गया उस गेम में, बट हर सुना में इतनी खुशी भी दी उस गेम ने. So that has been my all-time favorite game is Snake. What do you feel is your USP as a performer? What do you feel is your USP? My USP? Yeah. It's very difficult for me to say what my USP is. But I think I approach my work with a clear, it's my own beliefs that I've taken to my work. It's my own decisions. I don't depend on or I don't rely on what is happening, what works. I go with my complete conviction and, my belief. And I have the strength to take it forward. But it's difficult, obviously, for me to say exactly what my USP is if it's for people to kind of decide. And it's good if I don't know too much about myself. And I think it's always better for an actor to work in a certain amount of ambiguity of yourself and, obliviousness of your own self. And I'd like to maintain that. We've got Ranbir's comment on the Salman's verdict. Everybody has been speaking about it. A reaction from you would also be appreciated. I think what Ranbir said actually is exactly what I feel also. We cannot challenge anything that has been decided by an establishment, which is a judiciary. But yes, my feelings are with the Khan family and Salman, and I wish that they have a lot of strength at this very trying time. I wish them from my heart, all the strength that they need to overcome this period. While in the film, Anushka plays a love interest, whereas in the trailer, towards the end, you are heard saying that Rosie ko main marunga. So what is the twist in the film? Madam, wohi to twist hai, agar bolu to aap shayad film hi dekhoge. But haan, hamare beech mein Johnny aur Rosie ke jo kirdaar hai, hamare beech mein khoon kaar pyar hai. Wo aisi chemistry hum dikha rahe hain is film ke zariye. कि वो इतना प्यार करते, इतने पागलपन से प्यार करते कि खुद को मारते हैं, गाली देते हैं और दो मिनट में चेंज कर प्यार भी करते हैं. सो इट्स अ वेरी रियल वल्नरेबल वॉलेटाइल रिलेशनशिप. लेकिन जो ट्रेलर में बोलता हूँ कि रोजी को कोई हाथ नहीं लगाएगा, उसको अपन मारेगा, बस अपन, आई थिंक वो कहानी का हुक भी है, क्योंकि ये रोजी को मार भी डालता है और फिर उसके बाद क्या होता है इज द सेकेंड हाफ ऑफ द फिल्म. कंग्रेचुलेशंस फॉर द गेम, फॉर द गेम लॉन्च. The trailer looks very awesome. Ranbir, my question to you is that this movie is set in 1960s. So while shooting in this movie, have you ever felt that you revisited that time? And my second question is, how did you prepare for your role? Have you ever taken reference from your grandfather or great-grandfather? Paji, to be honest, aise koi references to nahi liye, acting references. Haan, jo look ki baat hai, to hum zyadatar references, photographs aur jo bhi chhap chuka hai जिंदगी में हम उनसे ही लेते. तो शायद मैंने रेफरेंसेज राज कपूर, अलिया राज कपूर, किशोर कुमार, उनसे लिए थे. जहाँ सेट का सवाल है, और 1960s जब हम दोनों श्रीलंका पहुँचे और हमने देखा कि अनुराग और उसकी पूरी टीम ने पूरा सा बम्बई शहर क्रिएट किया था सेट पर. आई थिंक इट वॉज 9 acres ऑफ लैंड एंड रोड्स बने थे, बिल्डिंग्स बनी थी, मरीन ड्राइव बना था, बॉम्बे वेलवेट और जैज क्लब बन चुका था, ट्रैम्स जा रहे थे रोड पे, विंटेज कार्स थे, जूनियर आर्टिस्ट वो 60s जैसे बनके अपने काम के लिए जा रहे थे. तो एक माहौल ऐसा था कि बहुत ही बिलीवेबल था हमारे लिए. तो हमारा जो काम था बहुत आसान हो चुका था कि जैसे हम पहुंचे, मुझे ऐसा लगा यार आई डोंट डिजर्व दिस, मैं तो अभी शुरुआत की और इतनी बड़ी फिल्म, इतनी बड़ी दुनिया मेरे लिए क्रिएट हो रही है. तो आई फील वेरी ब्लेस्ड, आई फील वेरी ऑनर्ड एंड ग्रेटफुल, एंड आई थिंक उससे आपका काम भी आसान हो जाता है. और ऐसे नहीं कि हम पीरियड फिल्म करें तो हमें पीरियड एक्टिंग करने की जरूरत होती है.
जिस तरह से हम अभी हंसते उस जमाने भी वैसे ही हंसते होंगे, जिस तरह से हम अभी रोते उस जमाने भी वैसे ही रोते होंगे. तो आई थिंक जो पीरियड का जो माहौल है वो जो टेक्निकल टीम है उन्होंने हमारे लिए क्रिएट कर दिया था. रणबीर और अनुष्का दोनों से सवाल है, मदर्स डे आ रहा है तो मदर्स डे पे आप लोग अपनी मदर को कहां लेके जाने वाले? सर मेरा यही मानना है कि मदर्स डे ऐसा कोई दिन नहीं होता, हर दिन मदर्स डे होता है. हम जो भी हैं हम बिना मम्मी की बदौलत है, जो भी हमें सीख मिली है, वैल्यूज मिले हैं, इट्स ऑल बिकॉज ऑफ एंड स्पेशली मी, आई हैव बीन सो क्लोज टू माय मदर. तो मुझे आपके कैमरा के जरिए तो उनको विश करने की जरूरत नहीं है, मैं खुद उस दिन जाऊंगा उनके साथ टाइम बिताऊंगा. बट आई थिंक ये जो मदर्स डे है ये एक फैड बन चुका है, जो फूल वालों ने ऐसा एक दिन बनाया कि शायद आप उनसे फूल खरीदे और दो. बट आई थिंक वी शुड सेलिब्रेट मदर्स डे एवरी डे ऑफ आवर लाइफ, दैट्स समथिंग वी शुड डू. Yeah, you can't take family for granted. You can't take your loved ones for granted. So each day is family day, each day is Mother's Day, each day is Father's Day, Brother's Day, whatever day. So that is how you should celebrate. I would like to say that, I mean, also, we feel like, you don't, I mean, actually, I have really nothing to say. Main sentence shuru kar deti hu, fir mujhe pata hai ki main kya bol rahi hu. So, I've said what I have to say. If given a chance, which of your past movies would you like to see in a game version? Since it's a gaming event, I'd probably like to see that towel song from Savaria. Like, I think the concept of the game is that you cannot drop the towel. Ab pura gana naach ke dekha, lekin towel nahi girna chahiye. I think that'll be an interesting game. Thank you. We normally play games. We do rate our partners, our friends. So, how would you rate Anushka? And Anushka, how would you rate Ranbir in that matter? In the intimate scenes. In the kissing, you know. देखिए मेरा again ये एक मानना है. कि जो एक्टर्स किसिंग सीन करते या एक्शन सीन करते या गाने करते उसमें कोई अंतर नहीं होता. हमारे लिए एक्टिंग है, 100 लोग हमें देख रहे हैं, कैमरा हमें देख रहा है, तो ऐसे नहीं है कि आप उसका लुत्फ उठा रहे हो या उसका फ़ायदा उठा रहे हो. यू नो हम एक्टिंग कर रहे हैं. जब हम मर रहे हो तो ऐसा नहीं है कि हम एक्चुअली मर रहे हैं, यू नो. तो ये एक्टिंग है. एंड थैंकफुली अनुष्का और मेरी दोस्ती फिल्म से पहले हुई थी तो बहुत ही कम्फर्ट था हमारे बीच में. ये एक्टर तो बहुत कमाल है, हम सब जानते हैं. बट आई थिंक जिस तरह की एक्टर है उसके अंदर कोई बैगेज नहीं है, कोई कोई जजमेंट नहीं है, बहुत खुला से काम करती है और यही चाहती है कि यू नो फिल्म अच्छा हो, सीन अच्छा हो. आई थिंक जब एक ऐसा इंटेंशन होता है एक आपके सामने जो एक्टर होता है उस तरीके से अगर वो अप्रोच करते हैं अपने रोल को आपके लिए भी बहुत आसान से हो जाता है. बट आई थिंक अनुष्का कहना चाहेगी कि मेरे इंटीमेट सीन्स कैसे हैं. आई डोंट किस एंड टेल. आपने MS10 ने बहुत जबरदस्त काम किया, अलग हट के पीके में भी ऐसा किया. इस फिल्म से आपके क्या एक्सपेक्टेशंस हैं? इस किस्म का रोल आप देना कि अच्छा काम किया, रोशनी दी, कुछ रोशनी डाली है इस रोल के ऊपर. मेरे लिए एक्चुअली ये जो किरदार है ये मेरी पर्सनालिटी से बहुत अलग है, बहुत ही ज्यादा अलग है. सोच सिमिलर नहीं है, दुनिया को देखने का नजरिया, लोगों के साथ रिलेशनशिप्स, इंस्टिंक्ट्स एकदम कंप्लीटली डिफरेंट है मेरी खुद की पर्सनालिटी से. तो मैं कभी भी अपने खुद के जो पर्सनल इमोशनल रिजर्वर्स होती थी उनमें उस पर मैं डाइव नहीं कर सकती थी इस फिल्म के लिए. तो मुझे एक अलग सोच लेके आनी पड़ी जो इनफैक्ट एक एक्टर का काम है. सो आई वॉज वेरी हैप्पी कि मुझे चैलेंज मिला और ये अपॉर्चुनिटी मिली कि मैं लोगों को अपनी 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 एक अलग रेंज दिखा सकती हूँ एज एन एक्टर. एंड आई एम होपिंग दैट लोगों को 15 मई के बाद वो लगे. 15 मई को फिल्म रिलीज हो रही है. आई एम नॉट अ पार्ट ऑफ इट, सो यू कैन आस्क फैंटम और समबडी अबाउट इट. हाउ डज इट फील टू मेक गेम्स फॉर रणबीर एंड अनुष्का? ओह, इट फील्स फैंटास्टिक. आई थिंक यू नो वी हैड दिस ग्रेट पार्टनरशिप विद फॉक्स स्टूडियोज एंड इट्स अलाउइंग अस टू plan and make games well in advance, you know, rather than 1 month or 2 months before the movie. And, you know, with such talented actors, it gives us that much more enthusiasm and energy to, you know, make great games. Apart from these game launch, I want to ask you that, कि हाल ही में अभिजीत भट्टाचार्य ने ट्वीट किया है कि सड़क पे सोने वाले कुत्ते की मौत मरेंगे, तो ये आपके हिसाब से कितना सही है? मुझे भी एक्चुअली इसके बारे में नहीं पता है, तो वी विल हैव टू रीड अप अबाउट इट बिफोर वी make a comment on a platform like this. Any more questions? Okay.